हेलो गाइस वेलकम बैक टू अवर चैनल आज का दो तीन दिन हो गए मुझे ब्लॉग बनाए दो तीन दिनों से कोई तो ब्लॉग नहीं बनाया और अब मैं जा रहा हूँ अभी अभी मैं जॉब से छूटा हूँ अब मैं जा रहा हूँ एट पुल खेलने मेरे दोस्तों का फ़ोन आया मैं जॉब से डायरेक्ट जाऊँगा आज एट पुल खेलना चलिए दोस्तों मिलते हैं

गुजरात की शान है वो हाँ वो लोग साहित्यकार है वो लोग लोगों के लिए बोलता है हिंदू के लिए सत्य बोलता है उसने महाराणा प्रताप को पूरा मतलब महाराणा प्रताप का जो है डिस्क्राइब किया पूरा शब्दों को डिस्क्राइब में किया है और उसके लिए उसके पास बहुत सारे वर्ड है और वो जो बोलता है आज आ डायरो है मतलब गुजराती में लोक भाषा में उसको डायरो बोलते हैं जैसे कि राजस्थानी फोक म्यूजिक होता है हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में अपने अपने प्रांत के अलग अलग विषयों के अलग अलग स्थानीय प्रसिद्ध म्यूजिक वगैरह होते हैं वैसे ही गुजरात में डायरो बोलते हैं डायरो इट्स तो लोक साहित्य जिसमें समाज समाज के वीर पुरुष और समाज की संस्कृति के बारे में अपनी भाषा में एक अलग लहजे में और, है, है। और आज है और आज थर्टी फर्स्ट अक्टूबर अक्टूबर तो सरदार सरदार वल्लभ भाई, भाई पटेल आज जयंती है तो उस विषय पे आज उन्होंने दायरा लगा हुआ है हाँ। के लोग तो सरदार वल्लभ भाई पटेल पटेल समाज का गौरव इवन पूरे भारत का गौरव है आज उनकी पुण्य स्मरण तिथि में ये दो दायरा रखा गया है ध्यान से सुनना फिर कहना कि क्या चीज है लोग डायरा गुजरात और गुजरात संस्कृति इंक्लूडिंग के वो हमारे देश के लिए क्या कर्तव्य करते हैं क्या किया उन्होंने सब था, था। क्या नहीं किया था वो सब बताएंगे तो जितना हो सकेगा हम उतना ब्लॉग में तो दिखाएंगे खाएंगे आप भी देखो आप हाँ। भी उनको फॉलो करो राजेगा इट्स मेरा मानता हूँ की मेरे लिए तो वो कई हटके है उसकी मेरे जीवन में परछाई बहुत हटके है उस इंसान को कुछ अलग लेवल पे देख रहा हूँ और वो इंसान एक्चुअली में अलग लेवल पर है बिल्कुल तो चलिए मिलते आगे ब्लॉग में आज हम आपको दिखाएंगे क्योंकि पुल का हो गया कैंसर अब आगे उसी पे देखेंगे वहीं जाएंगे ग्यारह बजे का ग्यारह बजे तक मतलब आठ बजे स्टार्ट हो जाना मतलब आठ बजे का बोला है बट वो लोग आने में भी थोड़ी देर करते हैं हाँ तो कोई थोड़ा क्या है जितना अगर आज कोई फंक्शन रख रहा है कोई बड़ा छोटा बड़ा फंक्शन होता है तो हर एक नॉमिनल बात है कि आधा घंटा पौना घंटा लेट तो होता ही होता है तो मतलब वो जब तक जमावट होगी तब तक तक पहुँच जाएंगे तो देखते मिलते आगे दोस्तों चलिए चलिए आप भी ये आइए ये। और की संस्कृति को तो भाई हम लोग निकल गए दायरे के लिए डायरा स्टार्ट हो चुका होगा अब फटाफट पहुँचेंगे एक दो तीन चार दो लोग और आ रहे हैं तो चलिए सीधे दायरे में मिलते हैं हम और दिखाएंगे आपको भी उसको चलिए ચલો ભાઈ હોય આવશે ગુજરાતી નો હવે આવશે ગુજરાતી ગુજરાતી ચર્ચા એટલે આપડે ભી ગુજરાતી ચર્ચા જ કરીશું ભાઈ હવે હાવજ નો અવાજ આપડવા પડશે

ખડી જોડી થી ભાગો તેથી હાવજે જવાબ દીધો તો અને એમ કીધું કવિરાજ શિયળ આમ તો ઠટકો આપ્યો છે જો જો તમે મજા જો આપડા સાહિત્ય થી ભાગો હાવજ અને મેઘાણી ઠટકો શિયળ ને દીધો શિયળ તારો ભડવી ભાગ્યો શિયળ કીધું કે ગામ ભગાય કાઈ કે ભાગો એનો વાંધો ને પણ આ કવિ હતા ત્યારે હું કબ ભાગો એ એને કીધું કે એક દીકરી હતી નારી શક્તિને માન આપવા માટે ભાગ્યો ગયો છો નકર તો હું હાવ છું ભલા માણસ પણ શક્તિ છે

અને એ પરંપરાની વાતો કલાકોની કલાકો તમે સાંભળો છો બે ગીતની બબે કડી લઈ મારે વિરામ આપીશ એટલા માટે કે જાવ

वचन थी हा हा पास तो अपने राजमानो आभार मानवानो के अईया आज आपण બધા भेगा तयार जे आपण पूरे आराम में जैन आया खरे जैसे पूरा अद्भुत मजा आ लाइफ में जो सखलो सांभाळवा मला हा मारा रटईच छुई गया एक अद्भुत आनंद ही जाय सका मारा रुवाडा ओवा देखी बस बैठा सांभाळने खरे घर मजा इ त